बसमिलकुम उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे आज एक अहम और इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन लेकर हाजिर हुआ हूँ वो है सक्सेशन सर्टिफिकेट सक्सेशन सर्टिफिकेट कैसे बनती है इसका मुकम्मल तरीक़ार इसके रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स के बारे में कम्प्लीटली इन्फार्मेशन देने की कोशिश करूँगा और ये भी बता दूंगा कि सक्सेशन सर्टिफिकेट डिस्ट्रिक्ट वाइज़ बनती है या ऑल ओवर पाकिस्तान में किसी भी जगह बन सकती है आपका ज़्यादा वक्त ले लिया बग़ैर आगे बढ़ते हैं मगर एक रिक्वेस्ट जरूर करूंगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक भी करें और अगर जहन में कोई सवाल आता है तो कमेंट्स में इजहार भी ज़रूर करें ताकि आपको जवाब देने की भरपूर कोशिश कर सकूँ सक्सेशन सर्टिफिकेट यानि जानशीनी या विरासती सर्टिफिकेट है जब कोई बंदा फोत हो जाए और उसके नाम पर कोई प्रॉपर्टी एसेट्स हों या, या बैंक अकाउंट सेविंग सर्टिफिकेट्स कोई गाड़ी या गवर्नमेंट की तरफ से कोई ऐसा अलाउंस देने का लेटर मौजूद हो तो उसके वारसी नादरा से रजू कर सकते हैं वरासतनामा पहले भी कोर्ट से हासिल किया जाता था और अब भी कुछ सूरतों में अदालत से ही रुझू करना पड़ता है अमूमी तौर पर कोर्ट कचहरी में अदालती कार्रवाईों से अनजान शरीफ सादा लोग फार होते हैं कुछ एजेंटों के हाथे चढ़ जाते हैं तो कुछ वकीलों के राम करम पर जिसकी किस्मत में अक... किस्मत अच्छी हो या कोई जान पहचान हो तो उसका काम ज़रा जल्दी हो जाता है वरना फ़ारी उसके नसीब बन जाती है तो ऐसे में नादरा हुकूमत ने यह अथॉरिटी दे दी है एक सस्टमेटिक तरीक़े के साथ आवाम को कम से कम वक्त में ट्रांसपेरेंट तरीक़े से सक्सेशन सर्टिफिकेट का उल मुमकिन हो फ़िलहाल नादरा की यह सहूलत इस्लामाबाद पंजाब और सिंध में मौजूद है के पी और बलूचिस्तान और बाकी इलाकों में मंरीब यह सिस्टम भी लग जाएगा प्रोसेस का तरीका कार और ज़रूरी काज के बारे में बता देता हूँ इसमें जो एप्लीकेंट है अप्लाई करने के लिए जो जाएगा उसके कार्ड की कापी नंबर वन उसके कार्ड की कापी की ज़रूरत होती है नंबर दो जो फोत्थ हुआ हो उसकी डेथ सर्टिफिकेट और नंबर तीन पे नादरा से जो कार्ड कैंसिल करवाएगा उसका लेटर नंबर चार एफआरसी फैमिली रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट और नंबर पाँच पे तमाम फैमिली मेंबर्स के कार्ड की कापियाँ और नंबर सिक्स नादरा की फार्मेट के मुताबिक एफिडेविट उनके वेबसाइट पे मौजूद है वो डाउनलोड करके उसके स्पेसमैन या एफिडेविट जो बनाने वाले हैं स्टाम्प फ्रोश वो ख़ुद बना के दे सकते हैं डिटेल आपको देनी होगी सात नंबर पे जितने एसेट्स हैं जो प्रॉपर्टी है उनके कागजात की कापियाँ वो आपको प्रोवाइड करनी होंगी इसके अलावा रेयर केस में नादरा आपसे कोई और डॉक्यूमेंट्स भी रिक्वायर कर सकता है वो उनके साथ जीतता रहे हैं मसला इसकी डिटेल इस तरह है मसल किसी का वालिद फौत हो, हो जाता है इसकी फैमिली में दो बेटे दो बेटियां और वालदा मौजूद हैं तो यह पांच अफराद वारसन वारसन में शुमार होते हैं अब वालिद के नाम पे जो भी जायदाद हैं वो उस वक्त वारसान के नाम होंगी जब सक्सेसन सर्टिफिकेट बन जाएगी सक्सेसन सर्टिफिकेट आप प्रोवाइड करेंगे मुतल इदारे को और इसी तरह बंग में भी मौजूद रकम का भी यही है सबसे पहले वालिद की डेथ सर्टिफिकेट यूसी या कंटोनमेंट बोर्ड या अगर इस्लामाबाद के रहने वाले हैं तो सीडीए से हासिल करता जो डेट सर्टिफिकेट है वो उसके बाद नादरा से आप एफआरसी बनवाएंगे। एफआरसी के बारे में भी जो ना मेरी एक वीडियो है डिटेल में किस तरह अप्लाई होगा फैमिली सर्टिफिकेट बनवानी होगी एफ़ आर सी बनवाने के लिए बहन भाइयों में से किसी एक को जाकर प्रोसेस कराना होगा सबको जाने की ज़रूरत नहीं है सारे फैमिली मेंबर्स को जाने की ज़रूरत नहीं है सिर्फ सारे फैमिली मेंबर्स के आईडी कार्ड की कापियाँ उसके पास होनी चाहिए एक बंदा लेके जा सकता है इसकी फ़ीस हज़ार रुपये है उसी टाइम आपको एफ़ आर सी मिल जाएगा उसके लिए टाइम नहीं लगेगा एफ आर सी हासिल करने के बाद वालिद का आई डी कार्ड नादरा से कैंसिल करवाना होगा ये काम भी नादरा से उसी दिन हो सकता है जिस दिन एफ़ आर सी के लिए आप अप्लाई करेंगे कैंसिलेशन लेटर आपको एक दिन बाद मिलेगा और डॉक्यूमेंट्स जिनकी ज़रूरत है इनकी लिस्ट स्क्रीन पर और डिस्क्रिप्शन में भी दे दी है मैंने आपको ज़बानी भी बता दिया है तसली से चेक कर सकते हैं प्रॉपर्टी के कागजात असल आपके पास होना चाहिए बैंक अकाउंट है तो उसकी बैंक स्टेटमेंट जिस पर बैंक की स्टैंप लगी हुई हो वो ले लें सेविंग सर्टिफिकेट्स उनके असल इसके अलावा और भी अगर फाइनेंशियल कोई भी डॉक्यूमेंट्स है तो सारे ओरिजिनल साथ लेकर जाएंगे मदरा ऑफिस से ओरिजिनल आपको वापस करेंगे सिर्फ फोटो कापियाँ वो आपके एप्लीकेशन के साथ लगा के आगे सेंड करेंगे और फीस के बारे में इसकी दो किस्में हैं एक आपकी जो मालियत है प्रॉपर्टी वो एक लाख से ज़्यादा है तो उसकी फीस बीस हज़ार रुपये है और अगर आपकी मालियत जो प्रॉपर्टी है वो एक लाख से एक हज़ार भी कम है तो उसकी फ़ीस दस हज़ार रुपये है इसलिए आपको एहतियात से और तसल्ली से आपका केस प्रोसेस करना होगा कि कोई चीज़ अगर रह गई तो उस की फ़ीस दोबारा से बीस हज़ार रुपये हो जाएगी आपको दोबारा से अप्लाई करना पड़ेगा सक्सेशन सर्टिफिकेट की फ़ीस के बारे में आपको बता दिया और अब आते हैं आम शहरी नादरा के किस किस ऑफिस में जाकर ये सहूलत हासिल कर सकते हैं तो इसका जवाब है कि जिस बंदे की प्रॉपर्टी जिस डिस्ट्रिक्ट में हो जो फौत हुआ है उसकी प्रॉपर्टी जिस डिस्ट्रिक्ट में हो उसी डिस्ट्रिक्ट के नादरा ऑफिस से केस प्रोसेस होगा फॉर एग्जांपल किसी की प्रॉपर्टी इस्लामाबाद में है बैंक अकाउंट इस्लामाबाद में है वो ख़ुद अभी रहते लाहौर में तो वो केस इस्लामाबाद से ही प्रोसेस होगा और अगर लाहौर में भी प्रॉपर्टी है इस्लामाबाद में भी प्रॉपर्टी है मतलब दो डिस्ट्रिक्ट में प्रॉपर्टी है मौजूद है कराची में है तो इस सूरत में उसके पास एक चॉइस है वह नादरा से डिक्लाइन लेटर के लिए दरख्वास दे दे सकते हैं और डिक्लाइन लेटर चैन्ट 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 चैन्ट. तो वो हासिल कर सकते हैं वो अपनी मर्ज़ी के किसी भी लाहौर के किसी कोर्ट में या इस्लाम आबाद के किसी कोर्ट में सब प्रॉपर्टी जहाँ जहाँ पर भी हैं उनके बहाव पे वो केस फाइल कर सकता है जहाँ उसको ईजी हो वहाँ से वो प्रोसेस सक्सेशन सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई कर सकता है और अगर आप चाहते हैं कि नादरा ऑफ़िस से ही सक्सेशन सर्टिफिकेट मिल जाए तो इस्लामाबाद में जो प्रॉपर्टी है उसका केस इस्लामाबाद में फ़ाइल होगा इस्लामाबाद ऑफिस वाले डील करेंगे और लाहौर में जो प्रॉपर्टी है वो लाहौर में नादरा ऑफिस देखेगा इसके अलावा किसी बंदे के वारसन में अगर छोटे बच्चे हैं तो उसका केस भी जो ना कोर्ट ही देखेगा नादरा उसको प्रोसेस नहीं करेगा नादरा की तरफ़ से उसके ब्याह पे डिक्लाइन एक सर्टिफिकेट मिलता है वो लेकर कोर्ट जाना होगा इस डिक्लाइन लेटर की कोई फीस नहीं है ये फ़्री ऑफ कास्ट है और डिक्लाइन के लिए जो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं वो डेथ सर्टिफिकेट नंबर टू एफ आर सी नंबर तीन नादरा से जो कार्ड कैंसिलेशन लेटर है वो और जो प्रॉपर्टी है उसकी एक फ़ुटो कापी ये चार चीज़ें लगा के देंगे उसी वक्त आपको वो डिक्लाइन लेटर बना के आपके हवाले कर देंगे इसके अलावा जिन भाइयों के बहन भाई बाहर रहते हैं वो परेशान होते हैं कि उनके लिए क्या किया जाए तो उसका नादरा के सिस्टम में ये सहूलत मौजूद है कि वो ऑनलाइन बायोमेट्रिक दे सकते हैं और सक्सेशन सर्टिफिकेट के लिए जो अप्लाई करते हैं उनके फैमिली मेम्बर्स सब के बायोमेट्रिक होंगे लेकिन ये फ्री ऑफ कास्ट है ये किसी इजी पैसा शॉप पे जाके फीस देके आपने बायोमेट्रिक नहीं देनी बायोमेट्रिक उस वक्त आपने देना है जब कोई बंदा सक्सेशन सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई करेगा और वहाँ से ट्रैकिंग आईडी आपको मिल जाएगी नादरा की तरफ से जब ट्रैकिंग आईडी मिल जाएगी तो वो ट्रैकिंग आईडी आप पाकिस्तान में भी किसी भी शहर में आपके बहन भाई हैं तो उनको व्हाट्सएप के थ्रू या जिस तरह आप उसको सेंड करेंगे वो बायोमेट्रिक वो बहन भाई ले जाकर नादरा ऑफिस में उसके करीब जो भी नादरा का ऑफिस पड़ता है उधर जाके वहाँ पे वो ट्रैकिंग आईडी दिखाकर बायोमेट्रिक देगा अगर आ, इन केस अगर फ़ीस दे के अगर वो ट्रैकिंग आईडी के बग़ैर कोई बायोमेट्रिक देने के लिए जाता है तो उसके अपने रिकॉर्ड में अपडेट हो जाएगा बायोमेट्रिक अपडेट हो जाएगा उसका सक्सेशन सर्टिफिकेट के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं होगा और सक्सेशन सर्टिफिकेट के लिए वो किसी काम का नहीं है वो फ़ीस आपकी ज़ाय हो जाएगी तो सक्सेशन सर्टिफिकेट के लिए जो बायोमेट्रिक देगा वो सक्सेशन सर्टिफिकेट के ट्रैकिंग आईडी के बिहाफ पे देगा वैसे आप अपनी फीस ज़ाय करने के लिए इसी पैसा या किसी भी इसी तरह जो ना बायोमेट्रिक देने के लिए कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है तो ये इंफॉर्मेशन थी और ये जब केस फाइल हो जाएगा तो पंद्रह से अठारह दिन के दरमियान आपका सक्सेशन सर्टिफिकेट रेडी हो जाएगा और कोई भी वारिस असल टोकन ले जाकर वो सक्सेशन सर्टिफिकेट नादरा ऑफिस से रिसीव कर सकते हैं इसके अलावा कोई इन्फॉर्मेशन अगर रह गई है तो कमेंट्स में मैसेज कर सकते हैं जवाब देने की भरपूर कोशिश करूँगा और आखिर में मेरी कोशिश होती है कि आप जितने भी वीडियो देखने वाले हैं उनको वीडियो देखने के बाद कुछ ना कुछ फ़ायदा हो दफातर में खजुल ना हो इंफॉर्मेशन इतनी हो अथेंटिक हो कि आपको दफातर में जाकर भी यही इंफॉर्मेशन मिले और आपको खजुल ना हो तो व्यूज़ बढ़ाना सिर्फ़ व्यूज़ बढ़ाना मेरा मकसद नहीं है कि आपका काम भी आ जाए ये इंफॉर्मेशन नीयत साफ़ मंजिल आसान अल्लाह ताला हम सब का हमसर हो व रहमतुल्लाहि व बरकातहू